ओके सो फ्रेंड्स अभी अभी हाँ कंप्यूटर टाइपिंग स्किल्स भी ख़त्म हो चुका है। ओके सो आज CGL 2024 का मेंस था। ओके जो कि 25 में हुआ था। ओके सो फाइनली मैंने पिछले वीडियो में ही बोल दिया था कि कंप्यूटर टाइपिंग को लेकर के हल्के में मत लेना दोस्तों। सो मेरा बहुत फ्रेंड्स ने मेरे को इनबॉक्स किया था। ओके मैसेजेस किया था व्हाट्सएप में, इंस्टाग्राम में कि ये बोल करके कंप्यूटर थोड़ा उन लोगों के लिए टाइपिंग में बहुत कन्फ्यूज़न क्रिएट हुआ, क्योंकि फर्स्ट में तो वो लोगों ने 10 मिनट्स के लिए टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए वो लोगों ने टाइम दिया। ओके उसके बाद 2-3 मिनट्स का ब्रेक एंड फाइनली 15 मिनट्स का टोटल 2000 की डिप्रेशन टाइप करना था। ओके 2000 की डिप्रेशन टाइप करना था एंड इन 15 मिनट्स। सो क्या है कि इधर उधर से बहुत सारे नॉइजेस आ रहे थे, वो तो ऑब्वियसली मैंने पिछले वीडियो में ही बता दिया था। लेकिन एक कंफ्यूजिंग बात कहाँ का है कि आप सभी लोग को पता होना चाहिए कि टाइपिंग को लेकर के कि कुछ लोग कुछ लोग आराम से फिनिश कर रहा था। ओके सो बिफोर टाइम 15 मिनट्स से आगे ही वो लोगों ने ख़त्म कर चुका था। लेकिन क्या कंफ्यूजिंग पार्ट क्या था कि वहाँ पे पैसेज बहुत लंबा था। ओके पैसेज आगे जा रहा था। सो in spite of completing 2000 की डिप्रेशन in 15 minutes, the passage was much longer that वो बंदा जो एक टाइप कर रहा था वो उसको कंफ्यूज माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा था कि अभी टाइप करना है या वहीं पे छोड़ देना है बोल के। ओके सो ये एक बहुत कंफ्यूजिंग पार्ट है आप सभी को। ओके आप सभी के लिए, और बहुत सारे मेरे दोस्त ने मेरे को इन टॉपिक पे मैसेज किया था। ओके सो वो लोगों ने बोल रहा था कि अगर टाइपिंग ख़त्म होने के बाद 15 मिनट्स के बाद अगर वो लोगों ने 2000 की डिप्रेशन ख़त्म कर लिया है, लेकिन अगर आफ्टर दैट अगर वो लोगों ने टाइप किया, पैसेजेस तो आ रहे थे और उन पैसेजेस में अगर कुछ मिस्टेक्स हुआ, ओके सो वहाँ पे एरर हुआ, तो क्या वो एरर काउंट हो जाएंगे? ओके क्योंकि पैसेज तो ऑलरेडी कंप्लीटेड था 15 मिनट्स में। ओके सो आफ्टर दैट ऑल्सो मेरे दोस्त लोग पूछ रहे थे कि क्या अगर आफ्टर 15 मिनट्स वो लोग टाइप कर रहा था और क्या उसका एरर काउंट हो जाएगा? ओके ये एक बहुत ही बड़ा सवाल है। और मेरे ख्याल से अकॉर्डिंग टू मी मेरे को क्या लगता है कि अगर आप लोगों ने 15 मिनट्स के अंदर 2000 की डिप्रेशन विथ वेरी लेस एरर आप लोगों ने कंप्लीट किया होगा तो आप लोग क्वालिफाई हो जाएंगे। ओके लेकिन आप लोगों ने जितने भी लोगों 2000 की डिप्रेशन कंप्लीट नहीं किया है, उन दैट इज़ 27 वर्ड्स पर मिनट, उन लोगों के लिए कंप्यूटर एक फैक्टर बन सकता है कि आपका मेंस क्लियर ना हो जाए, क्योंकि कंप्यूटर को आपको क्वालिफाई करना ही होगा किसी भी हालत पे। ओके ये मैंने पिछले वीडियो में भी बनाया था। ओके बता दिया था आप लोगों को कि कंप्यूटर को हल्के में मत लेना, क्योंकि वो एक क्वालिफाइंग सब्जेक्ट तो है। ओके थ्योरी एज वेल एज प्रैक्टिकल टाइपिंग टेस्ट, लेकिन इट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट ओके टू क्लियर द मेंस। सो जो पार्ट 1 का आप लोगों का सेक्शन 1 का एग्जाम्स था वो तो ख़त्म हो गया। ओके उसका तो मैंने रिव्यू कर दिया आप लोगों के सामने। लेकिन ये कंप्यूटर का विषय में थोड़ा एक कन्फ्यूज़न था ओके लास्ट मोमेंट में, जो कि 15 मिनट्स ख़त्म होने के बाद भी पैसेजेस और आ रहे थे। ओके पैसेजेस was not completing. Okay so that the many students were confused about it and they kept on typing. So later on okay बहुत सारे लोगों ने तो रिव्यू दिया है कि इसके बाद अगर कुछ गलती हो जाए, कुछ एरर्स ज़्यादा हो जाए तो कुछ प्रॉब्लम हो सकता है क्या वो एरर्स काउंट हो सकता है क्या? तो मेरे ख्याल से अगर आप लोगों ने 15 मिनट्स मैंने बता दिया, 15 मिनट्स के अंदर 2000 की डिप्रेशन कम्प्लीटली अच्छी तरीके से आप लोगों ने टाइप किया होगा तो आप लोगों क्वालिफाई हो जाएंगे और आपका एरर्स काउंट नहीं होगा। ओके सो इतना ही था ये अपडेट, छोटा सा अपडेट। अगर पसंद आया तो लाइक, अपने दोस्त लोग को भी शेयर कर देना। सो थैंक यू सो मच वॉचिंग, गुड बाय एंड टेक केयर।